हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदर्श पांडे और आप देख रहे हैं डिस्कवरी एंड साइंस इंडिया। दोस्तों, आप जानते होंगे कि मनुष्य के कान 20 हर्ट्ज से लेकर के 20,000 हर्ट्ज तक के फ्रीक्वेंसी के साउंड को सुन सकते हैं। तो अगर आपको टेस्ट करना है कि आपका कान कहां तक कैपेबल है किसी भी साउंड को सुनने के लिए, तो मैं आज आपको इस वीडियो के द्वारा टेस्ट कराऊंगा। टेस्ट करने के लिए वीडियो प्ले होगा और उसके साथ ही साथ हर्ट्ज भी बढ़ते जाएंगे। आपको बताना है कि वीडियो के कमेंट बॉक्स में कि आपको कहां तक की साउंड सुनाई पड़ी है। इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका कान किस तरीके से वर्क कर रहा है। अगर आप बहुत ज्यादा लाउड वॉइस सुनते हैं, डीजे वगैरह एंजॉय करते हैं या फिर ईयरफोन का अधिक इस्तेमाल करते हैं, आपको ये साउंड 1500 के बाद से ही प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगा।